मतलब बिल्ड क्वालिटी अगर 1200 रुपये को देख के अगर मैं इसे देखूँ तो 1200 रुपये में ठीक ठाक कीबोर्ड है ये। इतना कोई ख़ास कीबोर्ड मुझे लगा नहीं, फुल RGB कीबोर्ड है। अच्छी बात ये है और मैकेनिकल है, तो इतना कोई ख़ास मुझे मतलब पर्सनली अगर मैं बताऊँ तो मुझे कोई ख़ास पसंद नहीं आया। मुझे तो उन लोगों पे हैरानी है यार जो इसे 2500 या 2700 रुपये का ख़रीद के खुश हो रहे हैं कि सो गाइस लिए हुए तो काफ़ी टाइम हो गया, चलो इसे अनबॉक्स करते हैं। अमेज़न से मैंने परचेज़ किया था 1190 रुपये का, जो कि अमेज़न पे दोबारा मिलेगा नहीं 1190 रुपये का। मैंने इसे ऑफ़र में परचेज़ कर लिया था। आई थिंक ये अभी 2700 रुपये के करीब का चल रहा है, और अब मुझे नहीं पता कि अभी ये आपको कितने रुपए का पड़ेगा। तो मैं भी इसे अभी अनबॉक्स कर रहा हूँ और देखते हैं ज़रा कैसा निकलता है। फुल RGB मुझे मैकेनिकल कीबोर्ड काफ़ी टाइम से चाहिए था। मैं मैकेनिकल कीबोर्ड ढूंढ भी रहा था क्योंकि भी यार मेमरेन से मैं काफ़ी परेशान था। मेरे पास कूलर मास्टर का एक मेमरेन कीबोर्ड था, कूलर मास्टर डेवेस्टर 3 बोर्ड करके, जिसका माउस आज भी वर्क कर रहा है, लेकिन वो कीबोर्ड 2 बार ख़राब हो गया था तो चल नहीं पाया। तो देखते हैं ये कैसा निकलता है, इसके अंदर क्या क्या है, इसके बॉक्स के अंदर और क्या क्या मिलता है हमें। मैं भी अभी इसे अनबॉक्स कर रहा हूँ, आपके आगे ही अनबॉक्स कर रहा हूँ, तो मुझे भी नहीं पता है। तो बिल्ड क्वालिटी में तो काफ़ी भारी सा है कीबोर्ड, काफ़ी मिनी कीबोर्ड है, एक मिनी टाइप करके, काफ़ी अच्छी पैकेजिंग के साथ दे रखा है। बिल्ड क्वालिटी तो यार इसकी ओके ओके है यार, इतनी कोई ख़ास नहीं लग रही है, क्योंकि आप ये कॉर्नर देखिए, नोट कीजिए इस वाले कॉर्नर को। तो फोकस करता हूँ मैं आपको, और जा यार क्या दिक्कत है आजकल फोकस में, पता नहीं दिख नहीं रहा है। फिर मैं थोड़ा और पास लेकर आता हूँ इसे। ये देखिए, ये थोड़ा थोड़ा कैसे हो रहा है। चाइनीज़ प्रोडक्ट का यही दिक्कत है कि बिल्ड क्वालिटी इतनी कोई ख़ास नहीं लगी मुझे, लेकिन ठीक ठाक है। अच्छा, इस पर कोई वाइट एक ये देखिए कुछ चिपका हुआ भी है। कुछ ग्लू टाइप लगा हुआ है, पता नहीं क्या है, मैंने तो अभी देखा है, नोट किया है। चलिए कोई बात नहीं, चला के देखने के बाद पता चलेगा कि कैसा है। टाइप सी का कनेक्टर है साइड में, तो यहाँ पे देखिए टाइप सी का यहाँ पे दे रखा है, और टूटा हुआ तो कहीं से नहीं है, बस थोड़ा वही ग्लू लग रहा है यहाँ पे। लेकिन यार 2700 रुपये का लेने से अच्छा तो 1200 रुपये में आ गया तो ज़्यादा बेटर है, ये मुझे ये ज़्यादा बेटर लगा। आप भी देख सकते हैं, ये रहा मॉडल इसका K617 RGB कीबोर्ड। मैं अभी इसे कनेक्ट करके चला के देखता हूँ कि कैसा चल रहा है और कैसा नहीं। बाकी क्वालिटी की बात करें, ओके ओके क्वालिटी मुझे लगी, इतनी कोई ख़ास नहीं लग रही है, लेकिन थोड़ा भारी सा तो है। लेकिन यहाँ पे पता नहीं क्या ग्लू सा लगा के इन्होंने दिया है, ये छुड़ाना पड़ेगा मुझे। तो क्या ही कर सकते हैं यार, कैसी क्वालिटी कंपनी। एक नेगेटिव पॉइंट ये है कि एक ब्रेडेड केबल नहीं मिली है इसके साथ। नेगेटिव पॉइंट ये है कि ये ब्रेडेड केबल नहीं है, टाइप सी केबल तो है, लेकिन ये एक ब्रेडेड केबल नहीं है। इसके साथ कुछ 2-4 हमें कीज़ वगैरह इसकी मिली हैं। ये कीबोर्ड का ये निकालने का है स्विच, और आई थिंक ये रेड इसका कीबोर्ड का बटन है, स्किप का बटन है। तो मुझे कुछ कलर ख़ास पसंद नहीं है, तो मैं रेड यूज़ नहीं करने वाला हूँ। तो ठीक ठाक है मतलब। और बॉक्स के अंदर कोई मैनुअल वगैरह कुछ भी नहीं दे रखा है, देख लीजिए, खाली बॉक्स मुझे मिला है। नहीं मैनुअल है मुझे लगा मैनुअल नहीं है। कुछ मैनुअल वगैरह कुछ दे रखी हैं। ये रेड ड्रैगन की कुछ एप्लीकेशंस वगैरह होंगी, इसमें कुछ पेपर्स वर्क हैं, तो देखेंगे इन्हें ज़रा यूज़ करके कि कैसा है कैसा नहीं। बाकी इतनी कोई ख़ास मुझे लगा नहीं ये कीबोर्ड। 1200 रुपये में तो ठीक ठाक है, आप क्या ही बोलूँ यार। पता नहीं ये क्या हो रहा है यहाँ पे, साइड से स्क्रैच टाइप सा। और देखते हैं ज़रा यूज़ करके कैसा निकलेगा ये, पता नहीं क्या गम वम है, इसे तो मैं क्लीन करके देखता हूँ। चला के देखते हैं, चला के पता चलेगा कैसा लग रहा है, ऐसा नहीं पता चल पाएगा। तो ब्रेडेड केबल होती तो ज़्यादा बेटर था, लेकिन ये नॉर्मल वाली केबल है, ख़राब हो जाएगी फिर मुझे बदलनी पड़ेगी। चला के देखते हैं।
सो गाइज इस वाले कीबोर्ड का मैंने अनबॉक्सिंग तो कर ही दी, अपनी शॉर्ट वीडियो में जाके देख लेना मेरी। तो लॉन्ग वीडियो मैंने बता तो दिया था मैंने क्या क्या गैजेट परचेज़ किए थे। तो इसके अंदर कुछ हमें ये बटन्स वगैरह मिल जाते हैं जिनकी क्वालिटी कोई ख़ास नहीं है। ये इनका एक पिलर मिल जाता है जिसका वो निकाल लेते हैं हम, बटन्स वगैरह, कैप्स वगैरह, और ये कुछ कैप्स वगैरह हैं। इसके अंदर कुछ पेपर्स वगैरह मिल जाते हैं। तो इतना कोई ख़ास क्वालिटी मुझे लगी नहीं इसकी कीबोर्ड की। मॉडल चेक कर लीजिए इसका, आप देख लीजिए, ये है रेड ड्रैगन की तरफ से आने वाला फिज K617 कीबोर्ड। ब्राइटनेस लेवल इतना कोई ख़ास मुझे लगा नहीं है, और ऊपर से इसके साथ ये जो टाइप सी वाली केबल आती है ये ब्रेडेड केबल नहीं है, तो नॉर्मल केबल है। तो मतलब बिल्ड क्वालिटी अगर 1200 रुपये को देख के अगर मैं इसे देखूं तो 1200 रुपये में ठीक ठाक कीबोर्ड है ये, इतना कोई ख़ास कीबोर्ड मुझे लगा नहीं। फुल RGB कीबोर्ड है, अच्छी बात ये है, और मैकेनिकल है। तो इतना कोई ख़ास मुझे मतलब पर्सनली अगर मैं बताऊं तो मुझे कोई ख़ास पसंद नहीं आया। मुझे तो उन लोगों पे हैरानी है यार जो इसे 2500 या 2700 रुपये का ख़रीद के खुश हो रहे हैं कि बहुत बढ़िया कीबोर्ड मिल गया। तो मेरी एक्सपेक्टेशन इस कीबोर्ड से थोड़ी ज़्यादा थी। मैंने ऐसा तो नहीं सोचा था कि इस क्वालिटी में मुझे मिलेगा। तो अगर मैं अपने कैमरे की लाइट जला रहा हूँ तो देख लीजिए इस टाइप की ब्राइटनेस आ रही है, जबकि मेरे पास कूलर मास्टर का माउस भी है, इसकी ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी है। अब देख लीजिए आगे से भी, तो कूलर मास्टर का मुझे ज़्यादा बेटर लगा था इससे, हालांकि वो कंपनी है। तो अब मैं इसकी लाइट ऑफ करके देखता हूँ अपनी, देख लीजिए ब्राइटनेस कितनी कम है। मुझे पर्सनली ये ब्राइटनेस कम लगी रही है इसकी कीबोर्ड की। बाकी अगर आप इसे अपने रिस्क पे परचेज़ करना चाहते हो तो परचेज़ कर सकते हो। यहाँ पे एक स्क्रैच भी लगा हुआ मिला था मुझे। कीबोर्ड तो सेकंड हैंड नहीं है, लेकिन बिल्ड क्वालिटी ऐसी ही है इसकी, कुछ खास बिल्ड क्वालिटी नहीं लगी मुझे। कुछ फंक्शंस वगैरह दिखा देता हूँ इसमें। एक लाइट भी जल रही है यहाँ पे LED, अच्छा लाइट भी है इसमें। मैंने अभी कुछ फंक्शंस ट्राई किए थे, ये देख लीजिए, कुछ ठीक ठाक है, इतना भी कोई ख़ास मुझे लगा नहीं। आप इसे अपने रिस्क पे परचेज़ करना, मुझे तो कोई पसंद नहीं आया। ठीक ठाक कीबोर्ड लगा है। अब चले गए तो पैसे, अब क्या ही करूँ मैं इसे रिटर्न, बताइए। चल रहा है, चला लेंगे, कोई बात नहीं, कुछ दिन OLX पे भेज दूँ इसे, इतना मुझे कुछ खास नहीं लगा है। यही है, OLX पे भेज दूँगा। ले लेगा कोई यार OLX पे आराम से इसे। 1200 रुपये का लिया, 1500 रुपये में डाल दूँगा, और क्या 2700 रुपये का चल रहा है, 200-300 रुपये का प्रॉफिट हो जाएगा। तो मुझे कोई ख़ास कीबोर्ड ये लगा नहीं पर्सनली, या यूज़ ही कर लेंगे। आप क्या ही बताएं, क्या 1200 रुपये भी क्या है OLX पे डालें। तो अगर आप इसे परचेज़ करना चाहते हो तो आप अपने रिस्क पे परचेज़ करना। 1200 रुपये के प्राइस पे तो ठीक ठाक कीबोर्ड है, लेकिन पर्सनली बताऊं तो मुझे पसंद नहीं आया। बाकी अच्छे रिव्यू हैं इसके, रेटिंग भी इसकी 4.3 के करीब की रेटिंग है। तो स्क्रैच में दिखा रहा था मैं, देख लिया थोड़ा सा कुछ, क्या है ये अजीब सा, साइड में दिख रहा होगा आपको, ये इस साइड यहाँ पे, तो देख लेना यार अपने हिसाब से। तो आज के लिए वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दिस इज कलेक्ट सिंधी। कैमरे के आगे तो आ नहीं सकता, तो मेरा सेटअप ही देख लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। दिस इज कलेक्ट सिंधी, बाय।